दोस्तों मेरे पास ये होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है और इसमें एक प्रॉब्लम क्या है, ना इसमें बेस आ रही और जो साइड के स्पीकर होते हैं सैटेलाइट स्पीकर, ना ही इसमें वो बज रहे हैं। और एक इसमें बज भी रहा है तो उसमें दोस्तों साउंड सरसराहट की आवाज़ आ रही है, जबकि इसमें वॉल्यूम वगैरह कस्टमर डाल चुका है अपने आप ही, मतलब छोटा मोटा उन्होंने काम कर लिया है जो कर सकता था। तो देख सकते हैं ये ऑक्स मोड पे लगा हुआ है सेट, और हमने इसको दोस्तों अपने ऑक्स से कनेक्ट कर रखा है। और आजकल मैं दोस्तों सॉन्ग प्ले करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि उसमें कॉपीराइट का इश्यू होता है, मैं अपनी वीडियो ही चला के दिखा दूंगा यूट्यूब पे आपको। तो ये देखिए दोस्तों, हमने हमारे पास जो यहाँ पे कार्ड का सिस्टम हमने लगा रखा है बोर्ड के ऊपर, तो हमने इससे कनेक्ट कर रखा और ये अपनी वीडियो देखिए यहाँ पे चला रखी है इससे कनेक्ट करके, और वॉल्यूम बिल्कुल फुल है। तो दोस्तों अभी आपको दिखाएंगे, देखिए ना तो इसके अंदर बेस आ रही है, देखिए मतलब इंटरनली जो बेस बजती है, एक तो बेस नहीं बज रही इसके अंदर, ठीक है। और इसमें जो साइड में दोस्तों स्पीकर रखे जाते हैं सैटेलाइट, ना ही चारों में से स्पीकर बज रहे। तो अभी आपको मैं स्पीकर दिखा देना चाहता हूँ। देखिए मैं एक स्पीकर को लेता हूँ, ये मैंने स्पीकर ले लिया, ठीक है। और मैं आपको दोस्तों दिखा देना चाहूँ, ये इसमें 4 आउटपुट है, 2 एक तरफ 2 एक तरफ। तो ये देखिए पहले मैं लगा रहा हूँ, ये देखिए इस तरह का साउंड हो रहा है इसमें। ये देखिए दूसरे में, देखिए ये देखिए दूसरे में सरसराहट की साउंड आ रहा है, बस वही हो रहा है, ठीक है। आप दोस्तों से करेंगे रिपेयर, पूरा कंप्लीट देखेंगे ना दोस्तों, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत अच्छे से सिखाएंगे आपको, स्टेप बाय स्टेप समझाएंगे। चलिए चलते हैं, इसे खोलते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता देना चाहता हूँ, जो भी बंदे नए हैं हमारे चैनल पे, जो पहली बार विजिट कर रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन पे क्लिक कर लेना, और साथ में दोस्तों वीडियो को लाइक भी कर लेना, जिससे कि आपको नई नई वीडियो हमारी रोज़ मिलती रहें। तो दोस्तों हम यहाँ पे इसे जल्दी से खोल लेते हैं, इसे बोर्ड को ओपन कर लेते हैं, कैमरे को कर देते हैं एक जगह सेट, और बैक साइड से यहाँ पे जितने पेज लगे हुए हैं इसको खोल लेते हैं। अभी बताएंगे दोस्तों किस वजह से ये प्रॉब्लम बनती है बोर्ड में जब ऐसी दिक्कत आती है। तो कहाँ पे आपको कितनी वोल्टेज कैसे चेक करनी चाहिए। तो सबसे पहले तो जो हमारी प्रॉब्लम क्या है, बेस, मेन जो प्रॉब्लम है बेस नहीं चल रही, तो बेस को देखेंगे क्यों नहीं चल रही। तो ये हमने देखिए दोस्तों बैक पैनल से यहाँ पे खोल लिया है, और इसके अंदर दोस्तों TDA 2030 वाला IC वाला बोर्ड लगा हुआ है, एक ट्रांसफार्मर लगा है 12012 का, बस ये है सिस्टम। कनेक्शन सारे ओके हैं, फिजिकली कोई भी दिक्कत नहीं लग रही, लेकिन यहाँ पे जो हीट सिंक है काफ़ी ओवर हीट हो रही है। तो यहाँ पे 3 IC लगी हुई हैं 2030 की। तो ये आउटपुट के तार गए हुए हैं, देख सकते हैं, ये हमारे आउटपुट के तार हैं, ये 3 तार, लेफ़्ट राइट और ग्राउंड। और यहाँ पे ये जो तीसरी IC है बेस की है, यहाँ पे ये बेस के तार गए हुए हैं ये, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए टेप वेप लगा रखी है किसी ने, देखिए ये टेप लगा रखी है किसी ने, हम इसे हटा लेते हैं। तो सबसे पहले हमें जो बेस का स्पीकर है वही चेक करना पड़ेगा, ये जो बेस के जो 2 तार आ रहे हैं इसको ही हमें चेक करना होगा। तो मल्टीमीटर लेंगे, मल्टीमीटर को हम दोस्तों रेजिस्टेंस मोड पे रखेंगे। रेजिस्टेंस मोड पे या तो 8 ohms या 4 ohms इसमें आने चाहिए। तो देखिए दोस्तों चेक करते हैं हम। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे आ रहे हैं 3.7 मेगा ओम्स के आसपास, ये मतलब गलत है। तो ये नहीं आनी चाहिए, यहाँ पे तो ओम्स में आनी चाहिए थी, ये मेगा ओम्स में तो गलत है। तो ये देखिए दोस्तों ये है बेस के तार, तो हमारा बेस का स्पीकर यहाँ पे ख़राब है। तो स्पीकर तो हमें या तो रिप्लेस करना होगा या उसको रिपेयर करके वायर चेंज करने होंगे। तो अब हम करेंगे क्या, कंफर्म करने के लिए कि हमारे IC से तो प्रॉब्लम नहीं है, तो यहाँ पे हम कोई एक्सटर्नल स्पीकर या सबवूफर लगा करके देख लेंगे, जिससे हमें ये पता लग जाएगी हमारा ये IC में दिक्कत तो नहीं है या सिस्टम के अंदर दिक्कत तो नहीं है। तो ये देखिए हमारे पास नया 4 इंची का सबवूफर है, तो मैं इसको लगा करके IC के पिन नंबर 1 पे हमिंग चेक करता हूँ। पर लेकिन ऐसे हमिंग चेक नहीं हो, क्योंकि ग्राउंड पे तो मैंने ऑलरेडी हाथ रख लिया, तो ग्राउंड पे लगा के पॉजिटिव पे तो हमिंग कोई चेक नहीं होगी। IC जो लगी हुई है पिन नंबर 1 पे जब भी चेक होती है जब ग्राउंड पे कनेक्ट ना हो, ग्राउंड पे कनेक्ट ना होने नॉन इन्वर्टिंग हमारी हमिंग करती है। तो देखिए दोस्तों ब्लूटूथ मोड, FM मोड, ये देखिए सब बदल रहा हूँ। तो यहाँ पे बेस काम कर रही है, देखिए बेस अच्छे से काम कर रही है, तो इसका मतलब बेस की IC ठीक है, बेस में हमारी कोई दिक्कत नहीं है। बेस हमारी जो सबवूफर है वो ख़राब हो चुका है, उसको चेंज कर लेंगे या उसको रिपेयर कर लेंगे वायरिंग करके, बस वायरिंग ख़राब होती है, ज़्यादा कुछ नहीं होता। तो ये देखिए ये सैटेलाइट का स्पीकर है। अब हमें ये चेक करना होगा स्पीकर ख़राब है या वो हमारी IC ख़राब है। तो स्पीकर को कोई मतलब नहीं है, देखिए ये देखिए स्पीकर का कोई मतलब नहीं, क्योंकि वो लगाने पे साउंड दे रहा है। यहाँ से देखिए ये जब ऐसी प्रॉब्लम आती है ना, साउंड के साथ सरसराहट आए और एक IC में बिल्कुल ठीक हो, ऐसी कोई दिक्कत ना हो, और बारिश सी पड़ रही हो, FM सा चल रहा हो, तो समझ जाना दोस्तों IC के अंदर हमारा क्या होगा, पिन नंबर 4 पे और पिन नंबर 3 पे अंदर शॉर्टिंग बन चुकी है, हाफ शॉर्टिंग।
तब ऐसी दिक्कत आती है। तो उस कंडीशन में देखिए एक आईसी तो आउटपुट में स्पीकर लगाते ही कर रहा है, मतलब हमिंग सी कर रहा है। तो जब ऐसी दिक्कत आती है तो हमारी आईसी शॉर्ट हो जाती है। और दूसरे नंबर की जो आईसी है उसमें दोस्तों हमारी साथ में डीसी भी चल रही है, साथ में दोस्तों यानी कि आपकी एसी और डीसी दोनों चल रही हैं, जबकि चलनी चाहिए एसी। तो हमारा क्या हुआ, पहली आईसी और दूसरी आईसी दोनों ही ख़राब हो चुकी हैं। तो अब इसके अंदर आईसी डालेंगे। आईसी डालने से पहले कुछ चीज़ सावधानी रखेंगे, जिस कारण से आईसी में ख़राब हो रही है बार बार, जो फिर ख़राब ना हो जल्दी से। तो देखिए बोर्ड को हमने खोल दिया है, बोर्ड को कर दिया ओपन। अब हमें करना क्या है दोस्तों, इन आईसी को बाहर निकालना होगा। ये डीसोल्डरिंग पंप की सहायता से हम बाहर निकाल लेंगे। और मैं इस डीसोल्डरिंग पंप को अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो मैं दोस्तों आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जा खरीद सकते हो। सोल्डरिंग आयरन विद डीसोल्डरिंग पंप, दोनों चीज़ें इसके अंदर। काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। तो इसे यहाँ जल्दी से हम आईसी को रिमूव कर लेते हैं, आईसी की पिनों को डीसोल्ड कर लेते हैं यहाँ पे अच्छे से। ये देख सकते हो, ठीक है जी। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे से पिनों की सोल्डिंग हट चुकी है सभी। अब हम यहाँ पे आईसी को खोल लेंगे जल्दी से। तो आईसी तो वैसे टाइट लगी हुई है, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम कहाँ पर है कि ये जल्दी ख़राब हो रहा है, मैं आपको बता देना चाहता हूँ। देखिए लोकल होम थिएटर में जब भी आईसी बार बार फूकती है, इसका एक सिंपली एक रीज़न होता है। सबसे पहला तो इसमें ओवर हीटिंग का इशू। ओवर हीटिंग होता क्यों है, क्योंकि इसमें जो हीट सिंक लगाई गई होती है एक तो वो बहुत ही ज़्यादा हल्की होती है, ठीक है। फिर जो स्पीकर इस पर लगाए गए होते हैं वो लोकल स्पीकर होते हैं, उनका कोई ओम्स का पता ही नहीं होता। किसी पे 2 ओम्स आ रहे हैं, किसी पे 2.5 आ रहे हैं, किसी पे 3 आ रहे हैं। और एक ही आईसी पे फिर 2 स्पीकर जोड़ होते हैं, वही 1-1.5 ओम हो जाता है। तो आईसी 1-1.5 ओम को सपोर्ट नहीं करती है, ये 8 ओम्स को सपोर्ट करती है। कायदा जो है आईसी का भी इस चीज़ का कायदा जो मैं बता रहा हूँ, जो आईसी ख़राब ना हो। फिर चलो वो भी हमारा देखा जाए, भाई आउटपुट में बहुत से रेजिस्टेंस लगा देते हैं, वो भी चल जाए, कोई बात नहीं। फिर इसका जो ट्रांसफार्मर है ना, वो इतना घटिया क्वालिटी का बनाया गया होता है कि उसमें होता है क्या है, सपोज कीजिए 12-0-12 होनी चाहिए 220 वोल्ट पे, तो उसमें होता क्या 220 वोल्ट पे वो 18-0-18 दे रहा है, या एक तरफ वो 18 दे रहा है, या एक तरफ 16 पॉइंट कुछ दे रहा है, या किसी में 14 आ रही है, किसी में हमारी 13.5 आ रही है। मतलब ट्रांसफार्मर की ही वोल्टेज मिसमैच होती है। फिर चलो वो भी थोड़ा बहुत एडजस्ट हो जाएगा, लेकिन वो एडजस्ट करने वाली चीज़ नहीं है। फिर इसमें जो कैपेसिटर लगे होते हैं, बड़े वाले मेन कैपेसिटर जो होते हैं प्लस माइनस के वाले, वो भी इतने थके हुए क्वालिटी के लगाए गए होते हैं कि मतलब ये होम थिएटर ही पूरा ख़त्म बनाया गया होता है। तो ये इस सिस्टम को मॉडिफिकेशन करने के लिए हम एक वीडियो बनाएंगे जो बार बार दिक्कत ना हो, कम पैसों में खर्चे में। तो वो वीडियो आप मिस मत करना। हम वीडियो रोज़ डालते हैं 8 से 8:30 बजे के बीच में, सुबह और शाम को वीडियो आ जाती है। तो ये देखिए ट्रायंगल की D2030 आईसी ले ली हमने, TDST की नहीं ली है, ट्रायंगल की ओरिजिनल आईसी ली हमने। तो अब हमें ये दोस्तों आईसी लगानी होगी, वहाँ पहले हीट कंपाउंड अप्लाई कर लेंगे इन दोनों आईसी के उस पर। तो आईसी बार बार ख़राब ना हो, बस इसमें अब फिलहाल अगर ये चीज़ करनी है, या तो 2050 आईसी लगा दो, या ट्रायंगल की D की ओरिजिनल आईसी लगा दो। ये तो इसका समाधान है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा डिग्री सेल्सियस सहन कर लेती हैं, और जो लोकल होती हैं वो जितनी ज़्यादा डिग्री सेल्सियस पे काम नहीं कर पाती हैं। ट्रायंगल की काफ़ी ज़्यादा ओवर हीटिंग पे भी चल जाती है। तो मैं देखिए आईसी लगा दी है, और ये मैं यहाँ पे से सेट कर लूँगा। दोस्तों ओरिजिनल और लोकल आईसी के पहचानने का बहुत सिंपल तरीका है। देखिए एक तो मैग्नेट पे आपकी आईसी चिपकनी नहीं चाहिए। फिर उसके बाद दोस्तों जो आपकी पिने हैं उस पर शाइनिंग नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ याद रखना। जिस पिन पे शाइनिंग मिलेगी ना आपको आईसी के, वो लोकल आईसी मिलेगी 101%। अब कहोगे कि सर शाइनिंग में तो अच्छा होता है, नहीं भाई शाइनिंग नहीं होती है कॉपर की पिन पे, ठीक है। उसके बाद में ऊपर का जो एरिया होता है वो कॉपर होना चाहिए, अगर आप घिस के देखोगे लाल लिखड़ेगा। उसके बाद जो उसका प्रिंटिंग होगा, अगर आप 10 आईसी लोगे ना उसकी तो सेम होनी चाहिए। तो हम जल्दी से इसे कस लेते हैं। मतलब जब आप प्रिंटिंग देखोगे ना इस पर हुई तो 10 पे 10 पे 1 mm भी डिफरेंट इंगत इधर उधर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल एकसार प्रिंटिंग होनी चाहिए। तो आईसी को ओरिजिनल लोकल पहचानने का ये तरीका होता है, ठीक है। उसके बाद में पिनों का भी डिफरेंट देख लेना है आपको कटिंग विटिंग में। तो हमने दोस्तों आईसी को काफ़ी अच्छे से टाइट कर दिया है। सोल्डरिंग आपको बाद में करनी है, पहले आपका आईसी को टाइट करना है।
तो दोस्तों देखिए अब हमें यहाँ पे सोल्डिंग कर लेनी है अच्छे से। ये देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छे से हमने सोल्डिंग कर ली है यहाँ पे। और वीडियो को दोस्तों 4K में करके आप साइड से देखिए, काफ़ी अच्छी क्वालिटी आती है। हम वीडियो क्वालिटी पे और वॉइस क्वालिटी पे काफ़ी ध्यान देते हैं, और आपकी कमेंट्स पर और आपके लाइक करने पर हमें पता रहता है कि किस बंदे ने लाइक किया, किसने नहीं किया, हमें सब कुछ पता रहता है। कौन वीडियो कितनी देख रहा है ये सब पता होता है भाई। कुछ सीखना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखा करो। देखिए दोस्तों, हम वीडियो पे बहुत मेहनत करते हैं आपके लिए, और हम आपसे पहले भी कह रहे थे, अब भी कह रहे हैं, जो हमारे चैनल पे नए विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है। आगे आने वाली वीडियो ऐसी ऐसी रहेंगी कि बिल्कुल जीरो से सिखाया जाएगा, ठीक है। हाँ, ये वीडियो खासकर नए मैकेनिकों के लिए इम्पोर्टेंट होती हैं, जो हम अब बना रहे हैं। जो आजकल वीडियो बना रहे हैं समय के, रात के समय में, शाम के समय में, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो चल रही है। जो पुराने मैकेनिक हैं वे भी देख सकते हैं। हम ऐसी ऐसी बात बताते हैं वीडियो के अंदर कि जो आपने पहले नहीं सोचा होगा, आपको पता तो होगा लेकिन सोचा होगा बाद में वो उससे करने से पहले, लेकिन हम आपको कर कुरा के सब बताते हैं, मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ें बताते रहते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारी दोनों आईसी लग गई है। जल्दी से इसे पैक कर लेते हैं और अभी दोस्तों चला करके देखेंगे। दोस्तों मैं यहाँ साउंड नहीं दिखाऊंगा, बस आपको वॉइस सुना दूंगा जो हम वीडियो में लगाते हैं। एक मैं एलईडी टीवी रिपेयर कर रहा था तो उसकी वॉइस मैं आपको सुना दूंगा। तो देखिए दोस्तों, हमने स्पीकर लिया, इसे कनेक्ट कर लेते हैं, और अभी देखिए, ये देखिए, अब देखिए साउंड आ जाएगा। ये देखिए, ठीक है जी, देख लो। ठीक है, अब यहाँ पे 12 वोल्ट आ गए। ये देखिए साउंड प्रॉपर आ रहा है। मेन आईसी की सबसे लास्ट वाले पिन पे 1.2 वोल्ट आ जाएंगे। ये देखिए, तो ये देखिए दोस्तों, दूसरी में चेक करते हैं। 2-3 वोल्ट के आसपास ये आ देखिए, गए। ठीक है, दोनों आईसी में बिल्कुल प्रॉपर साउंड है। आईसी देख रहे हैं ये पिन नंबर 30 पे, यानी कि सबसे लास्ट वाली पिन पे आपको 12 वोल्ट मिलेगी। ये देख सकते हो 12 वोल्ट मिल रही है, बिल्कुल करेक्ट होते हो, चेक कर लेंगे। ये देखिए प्रॉपर साउंड है, एकदम बढ़िया, एकदम ज़बरदस्त। तो दोस्तों दोनों आईसी में प्रॉपर साउंड आ चुका है। फाइनली हमने क्या देखा कि दो आईसी ख़राब हो जाने की वजह से ऐसी समस्या बननी थी। अब बेस की दिक्कत है तो बेस की जगह इसमें हम सबवूफर के बेस डाल देंगे और बिल्कुल ओके हो जाएगा। ये बेस के तार यहाँ पे बजा कर छोड़ें और बेस और आपको चला के दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए बेस भी काम कर रही है। ये देखिए बेस का स्पीकर भी काम कर रहा है, सैटेलाइट भी, यानी कि होम थिएटर पूरा हमारा ओके हो चुका है। अब कोई दिक्कत नहीं है, पूरा सेटअप हमारा बिल्कुल कंप्लीटली रेडी हो चुका है। हमारी दिक्कत क्या थी, पूरा सेट में सिर्फ 2 ही आईसी ख़राब थी और हमारा पूरा सिस्टम यहाँ पे वर्किंग कंडीशन में है। पूरा सेट एकदम बढ़िया तरीके से चल चुका है। ये आईसी हमारी ख़राब हो चुकी थी। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।